तो दोस्तों लेके आया हूँ आप लोगों को मुरादाबाद मंडल की ऐसी लोकेशन पर जहाँ पर बना हुआ है ब्रिटिश शासन के समय का रेलवे स्टेशन। स्टेशन के अंदर बना हुआ है हॉल, जहाँ पर बना हुआ है ये टिकट घर, जहाँ पर यात्रियों की लाइन लगी पड़ी है और साथ में ट्रेन के टाइम टेबल की स्क्रीन भी। और यही देखने को मिलेगा आप लोगों को स्टेशन का सबसे बड़ा पंखा, जो अपने पंखों को दूर तक फैलाए हुए था। और यही मिलेगी आपको सामान खरीदने के लिए कैंटीन, खाने पीने से लेकर आप लोगों को डेली यूजिंग से रिलेटेड सब सामान मिलेगा। यहाँ मिलेगा आप लोगों को तांबू की बोतल के साथ साथ पीतल का भी काफी प्यारे प्यारा सामान बना हुआ, क्योंकि अपना मुरादाबाद मंडल पीतल नगरी नाम से ही फेमस है। और यही स्टेशन पर इलेक्ट्रिक सीढ़ियों की भी सुविधा हो चुकी है दोस्तों। और यहाँ ऊपर पुल से भी नीचे रेलवे ट्रैक का नजारा कुछ इस प्रकार दिख रहा था। और यहाँ नीचे ग्राउंड में पार्किंग एरिया का स्पेस भी काफी अच्छा दिया गया है, जहाँ पर कारों से लेकर बाइकें भी खड़ी हुई थी। बाकी दोस्तों फुल ब्लॉग देखने के लिए नीचे बायो पे क्लिक करें।